इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? क्या अरे तकलीफ है इनको? भैया, अरे भैया, अरे भैया, हाँ भैया नीचे आओ। फिर इसका सुनेगा। अरे कहाँ है भैया? उठो भैया। बांध ले बंदी चलो। डाके बाबा की जय हो। महाराज जी मारा क्यों? इसके हाथ क्यों बांधे हुए हैं? गुरुजी खोल दिए तो ये भाग जाएंगे। कोई बात नहीं, हाथ खोलो इसके। अरे भाई भाई भाई, अरे भाई भाई भाई, नीचे नीचे भाई। इसका उपाय है मेरे पास। मूर्ख बालक, मेरी शक्तियों पे शक करता है। चेला, एक पत्थर उठाकर लेके आओ, इन्हें मैं अपनी शक्तियां दिखाऊं। महाराज, ये लो महाराज जी। हटो। पतिया नतिया पटनाबाद देवरा ढोली चटनाबाद विनाश आज भर ढील दा ढोनी जनी छील दा ठनकबा मिजाज जनी हौ वाला फील विनाश कितना अंगेन गात्रम नयने वक्त्रम न्यायेन राज्यम। महाराज की जय हो। इसको पकड़ के बैठ जाओ बस। भाई भाई कहाँ गए? फिर गए भैया। पकड़ साले को, पकड़ पकड़ इसे। गिरा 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 गिरा। जूता कहाँ हुआ है?